जय माता दी। एक में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं FND के F203G की। और यहाँ पे देखिए लिखा गया FND सिंस 1993 और यहाँ पे लिखा गया कुछ फीचर्स वगैरह दिया है। 1500 वाट PMP लिखा गया और यहाँ पे थंपिंग बेस इफेक्ट लिख दिया गया और यहाँ पे लिखा गया फ्रंट फायरिंग एयरपोर्ट डिलीवर्स थंपिंग बेस इफेक्ट। तो ये काफी बढ़िया की बात है। तो चलिए हम इस पैकेट को खोल लेते हैं और देखते हैं क्या सारी चीजें हमें अंदर मिलती है। मैनुअल जाती है और उसके अंदर देखे तो यहाँ पे एक आपको ऊफर मिलता है। ऊफर ओके जो भी है। पीछे की तरफ आपको एक RCA to 3.5 में वायर मिलता है। बात करते हैं अपने स्पीकर की। जो स्पीकर देख सकते हो आपको 2.5 इंचेस का स्पीकर मिलता है जो कि 2 वाट्स का है, यानी कि जो टोटल आउटपुट है स्पीकर्स की वो है 4 वाट्स RMS की। और ये स्टैंड टाइप का थोड़ा लुक दिया गया है। सामने में आपको ग्लोसी फिनिश दी गई है। ABS प्लास्टिक का है और यहाँ पे आपको पीछे में वॉल माउंट का ऑप्शन मिलता है। तो ये अपना काफी बढ़िया है, बिल्कुल बढ़िया है इसकी। और स्क्रैचेस वगैरह कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो आप देख सकते हो। और ये वायर जो है वायर आपको करीब वही 4 फीट की है। ओके 4 फीट की वायर मिल जाती है। तो दोनों की आउटपुट हो गई आपको 4 वाट RMS की। तो बात कर लेते हैं अपने ऊफर की। तो ऊफर में आप देख सकते हो ऊफर को पहले स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे स्विच है देख लो। और यहाँ पे देखिए एक LED इंडिकेटर है, बस यही है। और यहाँ पे आपको वॉल्यूम का नॉब मिल जाता है। यहाँ पे आपको एयरपोर्ट है, यानी कि जो एयर पास होगी वहां पे एयरपोर्ट है। और वो अपना एयरपोर्ट नहीं, फ्लाइट वाला नहीं यार, ये एयर का पोर्ट है। ओके तो ये वेस्ट पोर्ट नहीं एयरपोर्ट है। ये काफी अच्छा है। यहाँ पे मॉडल नंबर दिया गया है। यहाँ पे ऊपर में लिखा भी गया है 1500 वाट PMP और हाई क्वालिटी स्पीकर्स है। इसकी जो कैबिनेट है वो वुडन की है तो ये काफी अच्छा है। और आप देख सकते हो साइड में कुछ इंस्ट्रक्शंस वगैरह भी दिए गए हैं। और यहाँ पे आपको पीछे की तरफ देखा तो पीछे की तरफ मिल जाता है बेस कंट्रोल यार। तो ये 1000 रुपये के स्पीकर्स में आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते तो भी ठीक है यार। और बेस कंट्रोल मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आपको ऑडियो इन दिया गया है। और यहाँ पे वायर टाइप के स्पीकर्स है तो वायर टाइप के स्पीकर्स यहाँ पे लगेंगे। और यहाँ पे आपको ऑन ऑफ का स्विच है। यहाँ पे कोई FM वगैरह कुछ नहीं मिलेगा। और दोनों के अगर कंबाइन करते हैं वाट्स को तो यहाँ पे मिलता है आपको 4 वाट्स के स्पीकर्स और 7 वाट्स के ऊपर। तो टोटल आउटपुट है वो आपको 11 वाट्स RMS की। और नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे लेग टाइप के दिए गए हैं और यहाँ पे आपको ऊपर दिया गया जिससे ऊपर प्रोटेक्टर है। और ये ऊपर आपको 4 इंच का मिलता है जो कि 7 वाट RMS का है। तो चलिए इसकी साउंड टेस्ट करते हैं। और साउंड टेस्ट करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं है ब्लूटूथ वगैरह, तो यहाँ पे ऑक्सिलरी केबल से इन करेंगे। उसके बाद हम साउंड को बजाएंगे तो देखते हैं किस तरह की साउंड आती है और कैसा लगता है। तो जैसा कि आप लोगों ने इसकी साउंड सुनने कर बात कर ले क्लैरिटी के सबसे पहले। और ये जो भी वीडियो है ये आपको 1100 रुपीज के हिसाब से ही साउंड टेस्ट हो रहा है। तो आप ज्यादा एक्सपेक्ट मत करना कि बहुत हेवी क्लैरिटी वगैरह में बात कर रहा हूँ। अगर बात कर रहा हूँ तो वो है 1100 में कितनी बढ़िया आपको मिलती है। इस मुर्गी को पोलियो हो गया था क्या? अरे 5 रुपए में क्या हाथी का लेग पीस मिलेगा? चुपचाप खा ले। तो ये अगर 1100 में ये प्रोडक्ट मिलता है, इसकी जो क्लैरिटी है वो काफी अच्छी है। और इसकी जो लाउडनेस है वो लाउडनेस भी है। बस 4 वाट्स के स्पीकर्स बोलते हैं बट ये 4 वाट के स्पीकर एक्चुअली है नहीं। ये स्पीकर जितने के हैं 4 वाट के, प्लस जो ऊफर है ना, ऊफर को भी अगर आप स्पीकर को इंडिविजुअल अगर बात कर दो निकाल दो उसके बाद भी आपको ऊफर से साउंड मिल रही है। तो मैं एक गाना बजा देता हूं, आपको सुन लो। मैंने स्पीकर को कनेक्शन आउट किया हुआ है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो स्पीकर्स के वायर्स थे उनको मैंने खोल दिया है। और यहाँ पे देखिए दोनों वायर्स खुले हुए स्पीकर्स के। अभी मैं इसको प्ले करता हूँ। चलिए चल मुड़िए सजना, चल मुड़िए बंदिया। तो वहां पे भी जब बजा रहा हूं तो ऊफर के साथ आपको वॉइस भी मिल रहा है। जो कि बड़े होम थिएटर्स क्या होते हैं उसमें आपको ऊफर में सिर्फ आपको बेस इफेक्ट मिलता है। जो भी वोकल्स है, जो भी साउंड आती है वो आपको ऊफर से नहीं मिलती कभी भी। तो यहाँ पे क्या होता है स्पीकर और ऊफर दोनों कंबाइन करके जो लाउडनेस होती है वो काफी अच्छी है, जोड़ है। और एक डेस्क वगैरह के लिए ले रहे हैं अगर 6, 8, 8, 10 का रूम है तो भी काफी है। इसकी साउंड ठीक ठाक है, आपको पसंद आएगी।
अगर बात करें बेस क्वालिटी की तो बेस इसकी काफी अच्छी है। 4 इंच का ऊफर लगाया गया है, 7 वाट RMS का है, तो इसकी जो ऊफर इफेक्ट है वो काफी अच्छी है। बट कमजोर है लेकिन है बहुत बढ़िया। और मुझे खुद पसंद आ रहा है ये स्पीकर। अगर मेरा भी बजट रहेगा 1100 रुपये तो मैं ये प्रोडक्ट खरीद सकता हूँ, और ये मुझे पसंद आ रहा है। ऊपर से यहाँ पे क्या आपको बेस कंट्रोल का नॉब भी मिल जाता है। अगर आपको एडजस्ट करना है बेस को तो आप बेस को एडजस्ट भी कर सकते हो, और कम ज्यादा तो कर ही सकते हो। बस यहाँ पे FM वगैरह नहीं है, कोई इनपुट नहीं है। PC वगैरह के लिए काफी अच्छा ऑप्शन है यहाँ पे आपको। और बस इतना ही है, 1 साल वारंटी के साथ आती है, और कोई भी प्रॉब्लम हो तो सर्विस सेंटर लेके जाना पड़ेगा, कोई होम सर्विस वगैरह नहीं मिलती है। ये थी अनबॉक्सिंग, साउंड टेस्ट और रिव्यू FND के F203G की। उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको जरूर से लाइक और शेयर कर दीजिएगा। नीचे कमेंट में कोई भी डाउट्स वगैरह हो तो क्लियर कर लीजिएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया तो ठीक है, नहीं किया तो कोई बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।